जी, सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम या अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। तो मेरा ये छोटा सा चैनल है, अगर कोई नया है तो न्यू ये भी बनाया, सब्सक्राइब कर दें, लाइक भी कर दें। तो माशाल्लाह आज हमारी तरफ अल्लाह पाक की नेमत हुई है, बारिश हुई है। कई दिनों से बारिश नहीं हुई थी, लोग मतलब न्याज़ें भी दे रहे थे, काफ़ी दुआएँ मांगी और दुआओं के वसीले में अल्लाह ताला ने आज हमें बारिश दी है। माशाल्लाह बहुत ज़्यादा एंजॉय भी किया। और जो फसलें सैराब नहीं हो सकती थी पानी की वजह से, गर्मी इतनी थी कि जब पानी फसलों में आता तो फसलें सूख जाती और मतलब बहुत परेशान थे लोग। आज अल्लाह पाक का करम हुआ है कि अल्लाह पाक ने बारिश से नवाजा है। तो सब दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया, मिलते हैं कि किसी नई वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।